नमस्कार, मेरा नाम रोसलिन है और मेरी मूल विधा कविता है। तो मैं आज आप सबके सामने अपनी कुछ कविताएँ प्रस्तुत करूँगी। आप सब दर्शकों को मेरा नमस्कार। मेरी एक कविता है, छिपकर देखती उसकी आँखें मेरे काव्य संग्रह से एक कविता है, आज जाने क्या है। आज जाने क्या है कि छाती पर फूल से खिल रहे हैं। एक ताल खुद ब खुद थपक रही है। एक साज दूर कहीं बज रहा है। एक कविता उग रही है बिल्कुल दिल पर। एक बयार, एक गुदगुदी और एक तल्ख मुस्कान लहरों सी दौड़ रही है किसी विशाल समुद्र पर की तटों पर सुदूर पसरा बालू जैसे सर्दी की नर्म धूप से सुनहरा चमक उठा। आज जाने क्या है कि एक तार कहीं खिंच रहा है वैसे ही जैसे बंजर धरती सींच रही होती है पहली पहली बारिश की तेज धार बूंदों से महक रही होती है अपनी ही जादुई गंध में। आज जाने क्या है, लगता है जैसे कोई बोधि वृक्ष अपनी छाया लेकर मुझ पर तन गया है और तब जैसे बदला बदला सा आकाश भी गुलाबी रंग का मखमली शोल मुझे लौटाने उतर रहा है मेरे करीब। आज जाने क्या है जो पास है बहुत लेकिन किसी सांझ के धुंधलके में छिप गया है और मैं उड़ रही हूँ तितर बितर किसी आकाशीय जंगल में बेपरवाह। अब कोई तो बतलाए यह किसका स्पर्श है। एक दूसरी कविता देखते हैं। मेरे एकांत में एक तुम बसता है, कविता का शीर्षक है। मेरे एकांत में एक तुम बसता है, जब तुमसे मिलने आती हूँ तो तुम्हें गौर से देखती हूँ और मेरा तुमसे टकरा कर तत्क्षण छिटक जाता है। मैं फिर अपने इस भीतर के तुमको तलाशने निकल पड़ती हूँ और मेरा तुम फिर किसी से टकराता है और लौट आता है पुनः मुझ में। मैं हैरान हो जाती हूँ, लौट आती हूँ अपने एकांत में। मेरा तुम फिर करने लगता है बातें मुझसे और मैं सोचने लगती हूँ जिसे खोया नहीं जा सकता कभी, उसे ही खोजने कैसे निकल पड़ती हूँ मैं हर बार कि वो देखता है मुझे नर्म निगाहों से और ठहाके से हंस पड़ता है मुझ पर। कहता है, बुद्धू तुम आंखें मूंद लो तो सहस्त्र अंधेरी कोठरियों की लंबी यात्राओं उपरांत हर बार मैं ही तुम्हारा तुम मिल जाऊंगा कहीं तारे सा टिमटिमाता। और चौंक कर जब तुम खोलोगी अपनी आंखें तो मेरी आंखों का जल तुम्हारी आंखों का जल हो हो जाएगा। तब तुम देखना इस सारी दुनिया को ध्यान से कि एक मैं ही दिखूंगा तुम्हें हर तरफ, तुम्हारे एकांत में, गीत में, सपने में और तुम्हारी महफिलों में तुम्हें छेड़ता तुम्हारा तुम। परछाई की कुछ कविताएं हैं, परछाई पर कुछ पार्ट में कविताएं हैं, तो मैं परछाई पर कविता सुनाती हूँ। पार्ट वन है परछाई का। कुछ खास तो नहीं था तुम्हारे मेरे बीच, कुछ खास तो नहीं था तुम्हारे मेरे बीच, बस एक खुशबू थी और तुम दौड़ते भागते किसी भीड़ के रेले में अचानक
एक चमकदार फूल की तरह ही दिख गए थे मुझे, जिसे देख मेरी पुतलियां भी चमक उठी थी। तुम, एक मुलायम आवाज, गीली आहट और एक परछाई ही तो हो बस, जो जब तक कहीं किसी मोड़ पर छूट जाती है और फिर कहीं किसी अनजान मोड़ पर मिल जाती है, हमेशा की तरह। पता नहीं यह तुम्हारी मनमानियां है या मेरी महत्वाकांक्षाएं कि आज मेरे होंठ दर्द से कसमसा रहे हैं। इसी का पाठ दूसरी कविता है परछाई का। मैंने सोचा परछाइयां साथ नहीं छोड़ती। मैंने सोचा परछाइयां साथ नहीं छोड़ती, लेकिन मैंने परछाइयों से पूछी ही नहीं उनकी कहानी, उनकी खुशी, उनकी वेदना। जबकि परछाइयों का होता है अपना ही अस्तित्व, जो जुड़ा है उसके दिखने न दिखने से, उसके चुप रहने से लेकर तार तार अंधेरे रोशनियों के जंजालों के बीच उनकी लड़ी गई अनचाही लड़ाइयों से। एक और कविता इसमें देख लेते हैं परछाई की। अब से पहले अपनी परछाइयों का ख्याल नहीं आया मुझे। अब से पहले अपनी परछाइयों का ख्याल नहीं आया मुझे, लेकिन आज ये मेरी ही परछाइयां हैं जो घेरे खड़ी हैं मुझे और कर रही हैं अविराम एक से एक नया सवाल मुझसे, और कर रही हैं अविराम एक से एक नया सवाल मुझसे। फिर ये भी कहाँ सोचा गया था कभी कि मौन परछाइयों की भी जुबान होती है। दिल तो चाहता है कि अपने कान बंद कर लूं, लेकिन ये परछाइयों का शोर है जो कान बंद करने से शांत नहीं होगा, न चुप रहने से। तब दिलो दिमाग की टोकरी में उलझे पड़े होंगे जवाब, खंगालने तो पड़ेंगे ही। देखती हूँ कहीं कुछ मिलता है क्या, या ये भी कोई घुंडचट ना कर गया हो। उफ, इस शोर ने तो सब सुन्न ही कर दिया। अब समझ ही नहीं आ रहा है कि यह शोर मेरी परछाइयों का है या मेरा अपना। कविता है परछाई का फोर्थ पार्ट है। परछाइयों का एक अनजाना देश है। परछाइयों का एक अनजाना देश है। परछाई है उसे जहां जिससे जैसे मिलना होता है मिल लेती है। परछाइयां मोह नहीं जानती, लेकिन पीछा करना जानती है। इनकी जुबान नहीं होती, लेकिन इनकी एक भाषा जरूर होती है कि जब ये कंधे पर हाथ रखकर चलती हैं तो होले होले दिलो दिमाग पर कब्जा कर लेती है। इन्हें रोक टोक पसंद नहीं, ये अपनी जेबों में अनदेखे हथियार लिए चलती हैं। ये सवाल नहीं करती, हलाल करती हैं। छले जाना इनकी कमजोरी नहीं, ठग लेना इनकी आदत है कि किसी बात पर ये उफ नहीं करती, आह नहीं भरती। फिर बेरंग, बेदख, बेपरवाह हर दूसरे दिन शक्लों के मुखौटे बदलती है, और मैं तंग आ चुकी हूँ रोज रोज के इन छलावों से। काश कोई ऐसी परछाई होती जिसे कभी मुखौटे बदलने की जरूरत नहीं होती। काश कोई ऐसी परछाई होती जिसे कभी मुखौटे बदलने की जरूरत नहीं होती, कि रंग रूप स्वर स्पर्श और खुशबू से भरे कदम से कदम मिला, उसे मेरे साथ चलना था बस। एक छोटी सी कविता देखते हैं। वह सुबह कब होगी। यह तो केवल रात है। यह तो केवल रात है और रात की नींद है।
या कि एक स्वप्न है दौड़ का, जो नींद में घुलकर थकान बन गया है, और थकान एक अभिशप्त खामोशी। पता नहीं वह सुबह कब होगी, पता नहीं वह सुबह कब होगी जो जागने के लिए होती है। एक मृत्यु पर कविता मैं सुनाती हूँ। ये लिखी गई थी 19/2/2004 में। ओ मृत्यु, ओ मृत्यु, तुम कुरूप नहीं हो सकती। ओ मृत्यु, तुम कुरूप नहीं हो सकती। तुम्हारी वाणी नीरस नहीं है, तुम्हारी गंध दुर्गंध नहीं है, और तुम कभी निराशा भी नहीं हो सकती हो कि मेरी कल्पनाओं ने तुम्हें चित्रित किया मोहिनी सा, जिसके बदन की गंध श्वास है, जिसकी वाणी मधुर है, जिसका स्पर्श मृदुल है, और जो केवल आशा ही तो हो सकती है। तुम परम संतुष्टि हो मन की, समाधिस्थ मूर्छा में हो मुक्ति, और तुम्हारे छल छलाते ममतामयी चक्षुओं से बरसता है स्नेह निरंतर। अतः मुझ अकिंचन की ख्वाहिश है तुमसे कि तब तुम दुल्हन सी सज धज कर आना, और फिर तुम्हारे पावन आगमन पर तुम्हारी मादक सौंधी सी खुशबू के आवरण में वातावरण सुषमयी हो जाए। तुम्हारी मुस्कुराहट में लिपटता तुम्हारी मुस्कुराहट में लिपटता प्रतिपल स्थिर हो जाए, और तब मुझे पाशर्वबद्ध कर उड़ा ले जाना, संसारों के पार उस संसार, द्वारों के पार उस द्वार, जहां स्तह दर स्तह आकाश खुलता है, और तत्क्षण फट पड़ता है एक विराट प्रकाश पुंज धरती को ढकता हुआ। निर्बाध यात्रा एक गूंजते स्वर से कुछ कविता देख लेते हैं। सांझ तुम्हारे नर्म हाथों को थाम मिल जाता है बहुत कुछ। सांझ, यह जो झीने कोहरे से सिर को ढके आती हो, लज्जाती मध्यम मुस्काती हो। कभी सोचा है तुम कितनी खूबसूरत दिखती हो? फिर कल ही जो मेहंदी थपथपाई थी मैंने तुम्हारे हाथों में, दिखाओ तो जरा कैसा चढ़ा है रंग। सांझ, तुम्हारे नर्म हाथों को थाम मिल जाता है बहुत कुछ। अब यदि कोई भी छुए मुझे, तो प्रेम से घिरे बिना न रह सकेगा। एक कविता। विराट पंखों वाली कोई परी वहां झूल रही है, किसी भीनी गंध के बीच अंधेरे उजालों का एक संसार है। किसी भीनी गंध के बीच अंधेरे उजालों का एक संसार है। विराट पंखों वाली कोई परी वहां झूल रही है, जो कभी रोती हंसती है, और कभी सोती जागती दौड़ती खेलती फिरती है। तब कोई अजनबी मुसाफिर किसी बनती बिगड़ती कविता में एक खुशबूदार गुलाबी रंग घोल उड़ा देता है। एक क्षितिज के उस छोर पर रंग कुछ जा मिलता है हवा में, कुछ आ बिखरता है मेरी डायरी के कोरे पन्नों पर, लेकिन पूरा कहीं नहीं, ना हवा में ना कोरे पन्नों पर। एक कविता है। तुम मेरे ही द्वारा मुझे रचो, स्वपन कोई देख उन नींदी शाम, स्वपन कोई देख उन नींदी शाम, झटक कुहासे का मखमली कंबल, दिगंत खड़ी निर्वाक, अभी किसी झरने पर नहाकर पहनेगी कोई चमचमाता लिबास। उसे सजना है उसके लिए जिसके लिए
बनना है सांझ से रात्रि। फिर आकाश के दर्पण में झांक, रख भौहों के बीच चांद, स्याह पलके झपका कर करनी है प्रतीक्षा। और यह प्रेम का जादू है हर तरफ। और यह प्रेम का जादू है हर तरफ कि उसके काले घने खुले केश अवांछित पसरे पड़े हैं सीमांत तटों पर। रात्रि के अंतःस्थल पर उस पल उजले कदमों से उतर आया वो। रात्रि के अंतःस्थल पर उस पल उजले कदमों से उतर आया वो। एक बयार बह चली प्रशिराओं में, और उसकी पदचाप उसकी खुशबू से जगमगा उठा सूना मरुस्थल। तब मेरे हाथों को चूमकर उसने कहा, तुम सृजन करो, मैं तुम्हारे निहारने, छूने, कहने, सुनने और होने में बस गया हूं। तुम मेरे ही द्वारा मुझे रचो, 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 मुझे रचो, मुझे रचो। शुक्रिया मित्रों। नमस्कार।